নমস্কার সম্মানীয় দর্শক বন্ধুগণ পি এম কিষান যোজনার পরবর্তী কিস্তির টাকা অর্থাৎ একুশতম কিস্তির টাকা খুব শীঘ্র কৃষকদের দেওয়া হবে বলে জানালেন কেন্দ্রীয় কৃষিমন্ত্রী শিবরাজ সিং চৌহান তিনি জম্মু কাশ্মীরে গিয়েছিলেন সেখানে বন্যা বিধ্বস্ত এলাকা পরিদর্শন করেন এবং তারপর ফসল বিমা যোজনা এবং পি এম কিষান যোজনা সম্পর্কিত একাধিক গুরুত্বপূর্ণ বক্তব্য তুলে ধরেন সেখানে তিনি একথা জানিয়েছেন আপনারা জানেন কয়েকদিন আগে এই চ্যানেলেই আমি আপনাদের দেখিয়েছিলাম কেন্দ্র সরকারের তরফ থেকে বর্ণ বিধ্বস্ত পাঞ্জাব এবং হিমাচল প্রদেশের জন্য পি এম কিষান সম্মান যোজনার টাকা অগ্রিম দেওয়া হবে সেটা টুইট করে একটা সরকারি বিভাগ থেকে জানানো হয়েছিল তবে এবার জম্মু কাশ্মীর থেকে কৃষিমন্ত্রী ঘোষণা করলেন তারপর থেকেই বিভিন্ন সংবাদ মাধ্যম এবং চ্যানেল মারফত জানা যাচ্ছে পিএম এম কিষান সম্মান টাকা খুব শীঘ্র দেশের কৃষকদের দিতে চলেছেন কৃষিমন্ত্রী তথা কেন্দ্র সরকার আপনারা জানেন পিএম কিষাণ কিষান সম্মান টাকা কখনো এরকম হয়নি যে কোনো একটা বিশেষ রাজ্যকে শুধুমাত্র সেই প্রকল্পে টাকা দেওয়া হচ্ছে এবং অন্যান্য রাজ্যকে পরবর্তী সময় টাকা দেওয়া হচ্ছে আপনারা জানেন একসঙ্গে বোতাম ট্রিপে প্রধানমন্ত্রী পি এম কিষান সম্মান যোজনার টাকাটি ট্রান্সফার করেন তাই এবারও খুব সম্ভবত কৃষিমন্ত্রী যেহেতু জানিয়েছেন জম্মু কাশ্মীরকেও টাকা দেওয়া হবে তাই সারা দেশে হয়তো একসঙ্গেই পি এম কিষান সম্মান নিধি যোজনার একুশতম কিস্তির টাকা ট্রান্সফার করা হবে আপনাদের জানিয়ে রাখি একুশতম কিস্তির টাকা অগ্রিম বা খুব তাড়াতাড়ি দেওয়ার কথা জানিয়েছেন কৃষিমন্ত্রী মন্ত্রী জম্মু কাশ্মীর থেকে যে ঘোষণাগুলি করেছেন সেটা সরাসরি আমি আপনাদের দেখাচ্ছি एक तो जो धान खराब हुई है जिसका बीमा हुआ है फसल बीमा योजना तो मेरे यहां बैठे हैं राज्य सरकार भी उसका आकलन कर रही है आप पूरी गहराई से आकलन कीजिए बीमा कंपनियों से भी हमने बात की है आपकी बात भी होगी बीमा कंपनियों से लगभग साठ हजार किसानों का बीमा है उनको लगभग पूरी भरपाई मैं टीम लेकर इसलिए आया हूं कि कोई उसमें कोताही ना हो कोई गड़बड़ ना हो क्योंकि इस समय जरा भी लापरवाही या कोताही किसान के साथ अन्याय होगा और ऐसा अन्याय करना पाप है पाप तो वो किसी भी कीमत पर ना हो लगभग हम बीमित किसानों की नुकसान का लगभग लगभग भरपाई की स्थिति हम पैदा कर देंगे फसल बीमा योजना के माध्यम से तो वह हमारे अधिकारी यहां आए हैं वो खुद देखेंगे बीमा कंपनियों के साथ तो मैं भी बैठूंगा ताकि लिबरली किसानों को हम ठीक से राहत की राशि जो वो मिलेगी उसके अलावा फसल बीमा योजना की राशि हम देने का काम कर सके हमारी जो सब्जियां और बागवानी फसलें हैं उसके लिए भी हमारा सिंचित क्षेत्र में सत्रह हजार रुपया प्रति हेक्टर का प्रावधान है तो उसका भी प्रावधान है बाईस हजार पांच सौ रुपया प्रति हेक्टर ये जो हमारी कृषि बांधकी की फसलें उसके लिए प्रावधान है तो ये क्योंकि करना राज्य सरकार को असेसमेंट है आप जब ये असेसमेंट ठीक से कर लेंगे तो ये राशि भी एनडीआरएफ के तहत राज्य सरकार को मिलेगी क्योंकि बटना है राज्य सरकार के थ्रू तो उसको भी हम करने का काम करेंगे हाँ एक बात और मैं बताना चाहता हूँ आपको जब पिछले दिनों में आया था आर तो वहां सीमा पर रहने वाले कई किसान जो जमीन पर खेती तो कर रहे हैं लेकिन खेती उनके नाम नहीं है उनका स्वामित्व नहीं है मैं डार साहब ये निवेदन कर रहा हूं आप और मुख्यमंत्री जी बात कर लीजिए मुझे केवल आप एक प्रमाणित करके दे दीजिए कि यही खेती कर रहे हैं और जमीन पर यही काबिल है उतना भर करने से मैं प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि में उनको पात्र बना लू लेकिन राज्य सरकार को प्रमाणित करना पड़ेगा तो आप प्रमाणित करवा दीजिए और एक चिट्ठी मेरे पास आ जाए कि यह सूची है और ये सूची में ये किसान है ये किसान ही भाई खेती कर रहे हैं यही उस जमीन के लिए राज्य सरकार ने अधिकृत किया हुआ है इनको अधिकृत तो हमने किया ही है तो मुझे यही मिल जाए कि राज्य सरकार ने अधिकृत किया हुआ है ये चिट्ठी मिल जाए मैं पीएम किसान सम्मान निधि मैं उनको पात्र बनाने का नियम हमारे पास है हम उनको पात्र बना देंगे और प्रधानमंत्री जी ने एक और प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की गई जो एक किस्त है মোত তুরন্ত জম্মু কাশ্মীর আপনারা দেখতে পেলেন মাননীয় কৃষি তথা শিবরাজ সিং চৌহান জম্মু কাশ্মীর থেকে জানিয়েছেন পিএম কিশান সম্মান নিধি যোজনা টাকা অগ্রিম অর্থাৎ খুব শীঘ্রই দেওয়া হবে এবং আপনাদের জানিয়ে রাখি টাকা দেওয়ার প্রক্রিয়া শুরু হলে এই চ্যানেলে সেই সম্পর্কে আপডেটও আপনাদের দেব পাশে আপনাদের জানিয়ে রাখি এই মুহূর্তে বা এখনও পর্যন্ত যে আপডেট সেই আপডেট অনুযায়ী পিএম এম কিষান যোজনা টাকা খুব সম্ভবত দীপাবলির আগেই কৃষকদের অ্যাকাউন্টে দেওয়া হতে পারে ধন্যবাদ